हेलो दोस्तों, कृष्णा फैब्रिकेशन आपका फिर से स्वागत करता है। ये देखिए हम लेकर आए हैं आपके सामने नई साइट। वीडियो को पूरा देखना, ज़रा सा पार्ट भी मिस मत करना भाइयों। ये देखो पीछे जो लेबर आ रही है उसका एक सीन दिखाएंगे आपको। लास्ट में देखना वीडियो को, आगे चल के दिखाता हूँ तुम्हें अब वो सीन जो होने वाला है। ठीक है दोस्तों, लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना मत भूलना। हल्की हल्की सपोर्ट है सिर्फ मट्टी में। अब मैं इनको बोल दिया है, मगर भाई इनको भर दो, कल से इनको भरनी शुरू कर देना। ये कह रहे हैं ठेकेदार आएगा जब बताएगा जब भरेंगे। अब आप देख लो, ये कहीं ये गिर जाएंगे, चोट लग जाए किसी ना किसी के, क्योंकि मट्टी में सपोर्ट है हल्की हल्की। खोला मैं, देखो लंबा